दोस्तों क्या आप भी पीसी बिल्ड करना चाहते हैं? इसके लिए आपको लेना पड़ेगा MSI B550M वाला मदरबोर्ड। फिर दूसरे नंबर पर Ryzen 5 5600G वाला थर्ड जनरेशन का प्रोसेसर। फिर आपको लेना है एडाटा की 8 GB DDR4 रैम। फिर इसके बाद में SSD आपको लगानी है WD Blue SN570 जिसकी 500 GB की SSD है। फिर आपको कैबिनेट लेना है चिपट्रॉनिक्स का आपको Z710 कैबिनेट। फिर पाँचवें नंबर पर आपको एंट स्पोर्ट्स का 500 वाट का SMPS लेना है। हो गया आपका पीसी तैयार। पूरा वीडियो देखने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखी है, उस पर क्लिक करके आप देख सकते हैं।